दोस्तों नमस्कार। मैं आज आपको एक ऐसी बीमारी जिसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं उसके बारे में बताना चाहता हूँ। इस बीमारी में बहुत सारे खर्राटे आते हैं। कई बार इंसान बैठे-बैठे सो जाता है और कई बार इतनी एडवांस बीमारी होती है कि ड्राइविंग करते भी उसको नींद आ जाती है और इससे कई बार भयंकर एक्सीडेंट्स हो सकते हैं। और इसमें जो रात की नींद है वो पूरी नहीं हो पाती। जब सुबह उठता है उसको लगता है कि मेरे को थकावट है और कई बार रात को ऐसी सफोकेशन आती है कि जैसे जान जा रही है। इन सब सिम्पटम्स के साथ इसकी ये कॉम्प्लिकेशंस है कि इस पे हार्ट पे काफ़ी इस चीज़ का असर पड़ता है। कई बार इस बीमारी की वजह से ब्लड प्रेशर है वो अनकंट्रोल्ड रहता है, धड़कन जो इर्रेगुलर हो सकती है और कई बार लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकती है। इस कंडीशन की वजह से लंग्स पे भी इफेक्ट पड़ता है। इसको डायग्नोसिस करने के लिए जो सिम्पटम्स और इसके लिए स्लीप स्टडी करनी पड़ती है, जो क्लासिफाई करती है कि किस लेवल की बीमारी है, माइल्ड है या बहुत सीवियर कैटेगरी की है। सीवियर कैटेगरी में अक्सर इसके लिए एक मशीन दी जाती है जिससे ये बीमारी है वो कंट्रोल में आ जाती है और सिम्टम्स डिसअपियर हो सकते हैं। लेकिन माइल्ड और मॉडरेट में हमारे इंस्टीट्यूट्स के जो योगा टीचर हैं उन्होंने कुछ योगा एक्टिविटीज शुरू की हैं। उससे हमारी रिसर्च में पाया गया कि माइल्ड और मॉडरेट डिजीज और कुछ सीवियर डिजीज में जब ये योगा एक्टिविटीज की जाती हैं, जो योगासन किए जाते हैं, उससे ये बीमारी कंट्रोल हो सकती है। खर्राटे और जो नींद की प्रॉब्लम है वो कम आ सकती है। और इस वीडियो के जरिए हम उन्हीं आसनों को आपके सामने पेश कर रहे हैं। और मेरा एक निवेदन है कि ये जो योगासन जब आप करें अपने एक एक्सपर्ट योगा टीचर की अंडर सुपरविजन और अपने जो ट्रीटिंग डॉक्टर्स हैं उसके साथ सलाह मशवरा करके ही शुरू करें। धन्यवाद। स्कंद संचालन आसना। दोनों हाथों को एक साथ अपने कंधों पर रखें। सांस भरते हुए हाथों को ऊपर उठाएं और सांस छोड़ते हुए हाथों को आगे की ओर लेकर आएं। कोशिश करें कि दोनों कोहनियां एक साथ जुड़ें। इसको एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज राउंड लगाएं 5-5 बार। अब करेंगे ग्रीवा संचालन आसना। ग्रीवा संचालन आसन के 4 स्टेप्स हैं। पहला स्टेप, सांस लेते हुए गर्दन को ऊपर उठाएं और होल्ड करें। धीरे से वापस नीचे की ओर लेकर आएं सांस छोड़ते हुए। दूसरा स्टेप, सांस लीजिए और सांस छोड़ते हुए लेफ्ट साइड टर्न करें। वापस सांस लेते हुए नॉर्मल सामने देखें। सांस लीजिए और सांस छोड़ते हुए राइट साइड टर्न हो जाए। वापस सांस लेते हुए नॉर्मल सामने देखें। अब है ग्रीवा संचालन का तीसरा स्टेज। सांस लीजिए और सांस छोड़ते हुए लेफ्ट साइड गर्दन को नीचे शोल्डर तक टच करने का प्रयास करें और वापस आएं। फिर से सांस लीजिए, सांस छोड़ते हुए राइट साइड गर्दन को अपने शोल्डर तक टच करके वापस आए। अब है चौथा स्टेप। सांस भरते हुए गर्दन को रोटेट करेंगे और सांस छोड़ते हुए वापस नीचे की ओर लेकर आए। इस तरह क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों दिशा में राउंड लगाएं। इसे 5-5 बार करें। अब करेंगे भ्रू नमना आसना। दोनों पैर सामने की तरफ रखें। धीरे से सांस लीजिए और सांस छोड़ते हुए अपने पीछे की तरफ नाक को टच कराने का प्रयास करें जमीन से। इसके विपरीत दूसरी दिशा में भी अपने नाक को जमीन से टच कराने का प्रयास करें। इसे 10-10 बार करें। अब है नौकासन। नौकासन में दोनों पैर सामने रखें, दोनों हाथों की मुट्ठी बनाएं। सांस लेते हुए अपने हाथों को पीछे की तरफ खींचें और आगे की तरफ लेकर आए सांस छोड़ते हुए। चक्कू की तरह अपनी नौका को चलाएं। उस तरह से नौकासना करेंगे। 5 बार क्लॉकवाइज और 5 बार एंटी क्लॉकवाइज। अब हम करेंगे चक्की चालन आसना। दोनों पैरों के बीच गैप रख दीजिए। अब धीरे से दोनों हाथों की मुट्ठी बंद करें।
सांस लेते हुए अपने हाथों की मुट्ठी को आगे की ओर झुके और पीछे की ओर लेकर जाएं। क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज राउंड लगाएं। 5-5 बार करें इन्हें। ध्यान रखें, सांस लेते हुए हाथों को पीछे की ओर लेकर जाएं, सांस छोड़ते हुए आगे की ओर। मार्जरी आसना। मार्जरी आसन में इस पोजीशन में आ जाएं। अब धीरे से सांस लेते हुए गर्दन को अंदर की तरफ और पीठ को अंदर की तरफ खींचें। अब धीरे से सांस छोड़ते हुए गर्दन को बाहर की तरफ और पीठ को बाहर की तरफ निकालें। इसे 5 बार करें। अब है व्याघ्र आसना। अब व्याघ्र आसना में सांस लीजिए और अपने पैर को पीछे की ओर लेकर जाएं और गर्दन सामने की तरफ। सांस छोड़ते हुए वापस अब दूसरी दिशा में वापस कर लीजिए। इसे करेंगे 10 बार। अर्धकटी चक्रासना। दोनों पैर एक साथ करें। एक हाथ ऊपर उठाएं सांस भरते हुए और सांस छोड़ते हुए दूसरी तरफ बैंड हो जाए। झुकिए, जितना हो सके प्रयास करें। वापस सांस लेते हुए वापस दूसरी हाथ से भी कर लीजिए इसे विपरीत दिशा में। इसे 1 मिनट तक करना है। अब हम करेंगे त्रिकोण आसना। त्रिकोण आसन के लिए दोनों पैरों के बीच गैप रखें। सांस लेते हुए दोनों हाथों को एक साथ शोल्डर लेवल पे रखें। अब सांस छोड़ते हुए नीचे की तरफ झुकें और हथेली को देखें। इसे 1 मिनट तक करें और विपरीत दिशा में भी कर लीजिए। गर्जन आसना। दोनों पैर इस तरह से पोजीशन में आ जाएं। दोनों हाथों को एक साथ, अंगूठे एक साथ रहें। सांस लीजिए और सांस छोड़ते हुए सिंह की तरह दहाड़ें, जिसमें जीभ और अपनी आंखें खोलें। इसे 1 मिनट तक करना है। अब हम करेंगे वक्रासना। दोनों पैर सामने की तरफ रखें। अब धीरे से एक पैर को मोड़ दीजिए। जो पैर मुड़ा है उसका हाथ पीछे जाने दीजिए। जो हाथ बचा उसे अपने पैर के अंगूठे से या फिर एंकल से पकड़कर पीछे की तरफ ट्विस्ट करेंगे, मुड़ेंगे। इस पोजीशन में 1 मिनट तक रुकना है। वापस दूसरी दिशा में कर लीजिए यह आसना। अपनी पीठ के बल लेट जाएं। अब हम करेंगे उत्तान पादासन। दोनों पैर एक साथ रखें। उसमें से एक पैर को ऊपर उठाएं 30 डिग्री तक, यानी 30 डिग्री तक, और उसी पोजीशन में रहें। कोशिश करें कि इसे 1 मिनट तक करें। वापस पैर नीचे रखें। वही पैर ऊपर उठाएं 60 डिग्री तक, उसी पोजीशन में रहें 1 मिनट तक, और वापस पैर को नीचे लेकर आए। अब करेंगे दूसरे पैर से 30 डिग्री को ऊपर उठाएं। घुटने से पैर सीधा रखें। ब्रीथिंग अपनी नॉर्मल रखें और पैर नीचे करें। वापस फिर से वही पैर को ऊपर उठाएं 60 डिग्री तक और होल्ड करें 1 मिनट तक। वापस नीचे की ओर लेकर आए।
अब हम करेंगे प्राणायाम। प्राणायाम यानी कि प्राण का आयाम, कंट्रोल करना प्राणों को, वही प्राणायाम है। अब हम करेंगे कपालभाति। कपालभाति के लिए लंबी श्वास लीजिए। श्वास छोड़ते हुए पेट को अंदर की तरफ लेकर जाएंगे और स्ट्रोक लगाना शुरू करेंगे। अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग ही हम कपालभाति के स्ट्रोक लगाएंगे। इसे 1 से 2 मिनट करेंगे। अब हम करेंगे नाड़ी शुद्धि प्राणायाम यानी कि अनुलोम विलोम प्राणायाम। नाड़ी शुद्धि प्राणायाम के लिए शुरू करेंगे हम। एक मुद्रा बनाएं, दूसरे हाथों की भी चिन्ह मुद्रा बनाएं। अब दाहिने नासिका से श्वास भरें और बाईं नासिका से श्वास छोड़ें। फिर से बाईं नासिका से श्वास भरें और दाहिने नासिका से श्वास छोड़ें। इसे 12 बार करें। 2 मिनट तक कंटिन्यू अनुलोम विलोम यानी कि नाड़ी शुद्धि प्राणायाम करें। अब करेंगे उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम के लिए पहले लंबी श्वास लेते हुए गले की नसों को सिकोड़ें। जितना हो सके गले की नसों को सिकोड़ते हुए आवाज करें और वापस सांस नाक से छोड़ें। इसको 2 मिनट तक, 1 मिनट तक अपनी क्षमता के अनुसार करें। अब हम करेंगे भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम के लिए अपने कानों को लॉक करें अंगूठे से। पहली उंगली अपने माथे पर यानी सिर के पास, दूसरी उंगलियां अपनी आंखों को बंद करते हुए कोहनियां सीधी, कमर सीधी। लंबी श्वास लीजिए। श्वास छोड़ते हुए भंवरे की तरह आवाज करेंगे 9 बार। इसे 1 मिनट तक करते रहें।